Hi friends, today we are going to cover the topic rational numbers. Students, we are observing numbers since from our childhood. We saw so many numbers, we played with so many numbers, like our parents used to give us toys and puzzles also. When they give toys, then they ask how many toys are there. So we started learning counting from our childhood. After that, we learned tables also. So by learn and fun, we started learning counting and tables. Then we were comfortable with this. Then we started learning some basic operations like addition, subtractions, multiplication, and then division, plus, minus, multiply and divide. इनसे जब हम comfortable हुए, then we started learning different types of numbers. And the first type was natural number, right? Natural number. Natural numbers are those numbers which starts from 1, like 1, 2, 3, 4, 5 and so on. There is no end limit, so we can write n. Means natural number जो होते हैं वो till n तक होते हैं. Means हमें नहीं पता कि उनका end क्या है. They are uncountable, so we can use the variable n for natural number. Now, then whole number. Whole numbers are those numbers which starts from 0, 1, 2, 3, 4, 5 and so on. Means numbers हमेशा uncountable होते हैं, तो end up जो हम करेंगे वो dash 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 n तक लिख देंगे. It shows कि यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 and so on. Right? But whole number में क्या एक additional चीज introduce हुई? That is zero. Means whole number जो होते हैं 0, 1, 2, 3 होते हैं, इसके अंदर natural number already include है. Means whole numbers जो होते हैं वो natural number plus एक another number, that is zero. Right? इसके बाद हमने पढ़ा third integers. ये हम हमारी previous classes में already पढ़ चुके हैं. Integers. अभी हमने पढ़े 0 से 1, 2, 3, 4, 5 up to n. ये जो हमने पढ़े, these are whole numbers. अब इन्हीं numbers में अगर negative numbers include हो जाए, ठीक है, and so on. Means 0 से positive भी plus left side में 0 से negative numbers भी introduce हो जाए. So these are called integers. 0 से right direction वाले positive integers and 0 से left direction वाले numbers are negative integers. How to plot number on number line, वो मैं आपको बताऊंगी. See, this is a number line. This is 1, 2, 3, 4 and so on. Right? So, this is the plotting of natural number because it is starting from 1, 2 till n. Now, इसी number line में, we can plot whole numbers, 0, 1, 2, 3, 4 and so on. So, this is whole number. ये जो थे, ये natural numbers थे. Now, ये जो है, whole numbers, because it is starting from 0, whole numbers. Now, third one is integer. देखिए number line वही number line है, but कैसे different उसमें plotting हो रही है. First we'll plot whole numbers, 0 से whole numbers. Now negative जो numbers होते हैं वो left side में plot होते हैं number line के, and so on.
So these all numbers are called integers, right? Integers. जीरो से राइट डायरेक्शन वाले जितने होंगे दीज आर कॉल्ड पॉजिटिव इंटीजर एंड जीरो से लेफ्ट साइड वाले जितने होंगे दीज आर कॉल्ड नेगेटिव इंटीजर राइट. सो इंटीजर आर ऑफ टू टाइप्स, पॉजिटिव इंटीजर नेगेटिव इंटीजर. और जीरो जो होता है वो ना प्लस में कंसीडर होता है ना माइनस में कंसीडर होता है. तो जीरो जो हो गया न्यूट्रल हो गया. जीरो से राइट साइड में जितने भी हैं दे आर कॉल्ड पॉजिटिव एंड जीरो से लेफ्ट साइड में जितने हैं दे आर कॉल्ड नेगेटिव. एंड ये पूरा बंच नेगेटिव एंड पॉजिटिव का मिलाकर जो होगा दैट इज कॉल्ड इंटीजर. तो ये तीन टाइप के नंबर्स हमने पढ़े. अपार्ट फ्रॉम दीज नंबर्स वी लर्न इवन नंबर्स, ऑड नंबर्स, प्राइम नंबर्स, कंपोजिट नंबर्स एंड सो मेनी वेराइटी ऑफ नंबर्स. इवन नंबर्स आर दोज नंबर विच इज डिविजिबल बाय टू. ऑड नंबर्स आर दोज नंबर विच इज नॉट डिविजिबल बाय टू. एंड देर वर सो मेनी टाइप्स सो वी आर नॉट कंसिडरिंग हेयर. सो दीज थ्री टाइप्स ऑफ नंबर्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ क्वेश्चन अराइज कि वी आवर टॉपिक इज रैशनल नंबर देन वाई वी आर लर्निंग दिस नंबर राइट. सो नाउ कमिंग टू द पॉइंट वॉट आर द रैशनल नंबर्स. रैशनल नंबर्स आर दोज नंबर्स विच आर इन द फॉर्म ऑफ पी अपॉन क्यू. मीन्स न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के फॉर्म में जो नंबर्स होंगे वो रैशनल नंबर्स कहलाएंगे. अभी इसके हम प्रॉपर डेफिनेशन देखेंगे. ये तो सिंपल मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया कि दोज नंबर्स विच आर इन द फॉर्म ऑफ पी अपॉन क्यू मीन्स न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर वेयर क्यू नेवर इक्वल्स टू जीरो एंड पी एंड क्यू आर इंटीजर्स. दिस इज नॉट प्रॉपर डेफिनेशन, जस्ट फॉर एन आइडिया कि वॉट आर द रैशनल नंबर्स. सबसे पहले हम इसको समझेंगे देन वील राइट द डेफिनेशन. कोई भी नंबर जो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के फॉर्म में है लाइक 2/3 इट इज हैविंग न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर ऑल्सो. क्यू शुड नॉट बी इक्वल टू जीरो. तो 3 इज नॉट इक्वल टू जीरो. 3 इज नॉट इक्वल टू जीरो मीन्स अवर डेफिनेशन इज फुलफिलिंग. क्यू इज नॉट इक्वल टू जीरो एंड 2 and 3 are integers also. They are positive integer. Numbers ऐसे होना चाहिए जो integers हो. They can be plus, they can be minus. So, this is a rational number. Another example I am taking, -1/2. Right? Now, numerator is -1. Denominator is 2. Means, this is in the form of P upon Q. Now we'll check the condition. Denominator 2 is not equal to 0. So our condition is fulfilling. And numerator and denominator should be integer. Or integer, not should be. Numerator and denominator are integers. So -1 is integer. And 2 is also integer. -1 is negative integer. And 2 is positive integers. So rational numbers ko samajhne ke liye hume नेचुरल होल एंड इंटीजर्स का कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है. सो दिस इज अ रैशनल नंबर. नाउ आई एम टेकिंग अनदर एग्जांपल. इज दिस अ रैशनल नंबर? नो, दिस इज नॉट अ रैशनल नंबर. व्हाई? इट इज हैविंग न्यूमरेटर एंड विच इज इंटीजर सो राइट. बट इट इज हैविंग डिनोमिनेटर विच इज जीरो. And what the definition says, denominator never equals to zero. So, this is not a rational number. So, I hope कि आपको rational number की definition example से clear हो गई होगी. Rational numbers are those numbers which are in the form of P upon Q. Means numerator upon denominator. Where P and Q are the integers and Q is never equals to zero. So now I am writing the proper definition. So fourth one is rational numbers.
रैशनल नंबर्स आर दोज नंबर्स विच कैन बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ पी अपॉन क्यू वेयर पी एंड क्यू आर इंटीजर्स एंड Q is not equals to 0. ये कंडीशन को ध्यान रखना है, is called rational numbers. Right? Now, rational number clear हो गया. Means rational number जो होगा वो numerator upon denominator के form में होगा. Again I am repeating, since from our childhood we are learning this also, like we have a pizza, right? Now I want to four equal parts, then what I'll do? Fine. This is one part, second, third and fourth. This is one pizza and I have divided it into four equal parts. So this part equals to 1 upon 4. This is again 1 upon 4, 1 upon 4 and 1 upon 4. All four equal parts 1 upon 4. Now if we add these all parts, सबसे पहले हम इन parts को individually बना लेते हैं. राइट, थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है. नाउ इफ वी एड ऑल द फोर पार्ट्स देन व्हाट विल गेट? विल गेट अगेन अ वन पिज्जा. फाइन, मींस फ्रैक्शंस जो होते हैं न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, इनका एडिशन हम बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, बट वी डिड नॉट नो दैट वी आर लर्निंग द एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऑफ द फ्रैक्शंस. राइट, हमें जब पता नहीं होता था, इनडायरेक्टली वी वर डूइंग द सेम, बट हमें प्रॉपर वे में पता नहीं होता था. नाउ वी लर्न हाउ टू ऐड द फ्रैक्शंस एंड हाउ टू सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई एंड डिवाइड द फ्रैक्शंस. राइट, सो फर्स्ट वी शुड नो द सम प्रॉपर्टीज. फर्स्ट वी शुड नो सम इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज. वी हैव ऑलरेडी लर्न रैशनल नंबर which is in the form of p upon q. Now, कोई example ले ले हम, 2 upon 5. Numerator is 2, denominator is 5. If I'll multiply one number in both this numerator and denominator, like I am multiplying 3 in numerator also and denominator also. क्या होगा इससे multiply करने से? 3 2s are 6, 5 3s are 15. Means, अगर हम कोई सेम नंबर मल्टीप्लाई एंड डिनोमिनेटर में भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं, देन रैशनल नंबर पे कोई इफेक्ट नहीं होगा. बिकॉज व्हेन वी विल कट दिस नंबर्स, लाइक आई एम टेकिंग 3 टेबल, 3 2s are 6, 3 5s are 15, देन आंसर विल अगेन 2 by 5. Means, देयर इज नो इफेक्ट if I am multiplying or dividing 3 to the number 2 by 5. Right? Means property says if P upon Q is a rational number and M is non-zero number, non-zero, then P upon Q multiply by M multiply by M. Means हमने numerator में भी multiply किया and denominator में भी multiply किया. So number जो है वो हमारा as it is ही रहा. There is no change after multiply by M in numerator also and denominator also. एक और example ले लेते हैं. मान लीजिए हमारे पास 3 upon 7 है.
I want to multiply by 2 to the numerator also and denominator also. Then what will be the answer? 3 to the 6 and 14. And after solving, ye 3 by 7 hi hoga. 2 3 is a 6, 2 7 is a 14. Means there is no effect if we multiply the same number to the numerator and denominator. Right? So property jo hai wo yahi keh rahi hai ki if p upon q is a rational number and m is non-zero. Bas condition mein hume yahan dhyan rakhna hai ki jo multiply and divide hum kar rahe hain, ye number non-zero hona chahiye. Means zero nahi hona chahiye. It can be 1, 2, 3, 4, 5. और माइनस के भी हो सकते हैं, बट सेम होना चाहिए. लाइक माइनस टू से हमने मल्टीप्लाई किया तो डिनोमिनेटर में भी माइनस टू से ही करेंगे. देन देयर विल बी नो इफेक्ट ऑन दैट पर्टिकुलर रैशनल नंबर. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, बिकॉज एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हमें थोड़ी सी प्रॉपर्टीज लर्न करना पड़ेगी. यही की है प्रॉपर्टी, मल्टीप्लाई की बजाय डिवाइड भी हो सकता है. मैं यहाँ पर आपको सॉल्व करके बताती हूँ. Same to same property is with division also. Like I am having a number p upon q. If I want to divide numerator by m, then I have to divide denominator by m also. Then what I'll get? Again p by q. There will be no effect after dividing this m. ठीक है? Example देखिए. Like I have a 25 upon 45. Now I want to divide by 5. So what I'll do? Right? Numerator may be 5 se divide karungi and denominator se bhi divide 5 se hi divide karu. Now isko jab hum divide karenge, so answer will be 5 by 9. Individually what we have? 25 upon 45. इसको जब हम सिंपलेस्ट फॉर्म में सॉल्व करेंगे, देन व्हाट विल डू? 5 5 इज अ 25, 5 9 इज अ 25. सो आंसर इज 5 बाय 9. 25 बाय 45 इज इक्विवेलेंट टू 5 बाय 9. मींस सेम नंबर से डिवाइड करने पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा. राइट? सो द प्रॉपर्टीज फॉर मल्टीप्लिकेशन आल्सो एंड फॉर डिवीजन आल्सो. नाउ विल मूव टू द अनदर प्रॉपर्टी. Now third important property is lowest form of rational number. Rational numbers. This we have learned in 6th and 7th class also. First I'll write the property, then I'll explain. A number is said to be in lowest form or simplest form. If P and Q, P and Q have no common factor, no common factor other than 1. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिए. अदर देन 1 मीन्स कोई भी रैशनल नंबर p अपॉन q के फॉर्म में होगा, उसको हम जब तक सॉल्व करते जाएंगे जब तक उसका कॉमन फैक्टर केवल 1 ना हो जाए. मीन्स जितना वो सिंपलेस्ट फॉर्म में हो सकता है हम उसे कट करते जाएंगे. Like example, 15 upon 21, right? How I'll cut these two numbers? I'll take HCF of this two number. 15 and 21 ka ek common factor main dhundungi, that is 3. 15 and 21 dono 3 ki table mein aate hain. Then what I'll do? 15 ko hum 3 se divide karenge, 21 को भी हम 3 से डिवाइड करेंगे. When we'll divide 15 by 3, we'll get 5 and denominator में we'll get 7. Right? Now again we'll try
दैट 5 और 7 का कोई कॉमन फैक्टर है क्या? मीन्स 5 और 7 का हम HCF निकालेंगे, HCF ऑफ 5 एंड 7, बट वो कुछ नहीं आएगा, वो क्या होगा? 1 होगा. मीन्स इस 15/21 को हमने रिड्यूस किया टू द लोएस्ट टर्म 5/7. देन अगेन वी चेक्ड, इज देयर एनी HCF ऑफ 5 एंड 7? नो. मीन्स दोनों का कॉमन फैक्टर अब क्या है? 1. सो नाउ इट विल नॉट रिड्यूस फर्दर. अब ये आगे रिड्यूस नहीं होगा. सो दिस इज आवर आंसर. मीन्स लोएस्ट फॉर्म ऑफ रैशनल नंबर सेज कि जो भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर हैं उनका HCF निकाल के आप उनको कट करते जाइए. जब तक कट करते जाइए, लोएस्ट फॉर्म में रिड्यूस करते जाइए, जब तक उन दोनों का कॉमन फैक्टर केवल 1 ना हो जाए. राइट? लाइक आई एम टेकिंग अनदर एग्जाम्पल, 12/16. देन इसको हमने 2 से डिवाइड किया. ठीक है, 2 से जब हमने इसको डिवाइड दिया, देन 2 6 12 एंड 2 8 16, इट इज रिड्यूस इन 6/8. नाउ अगेन ये रिड्यूस होगा, इसको हम फिर 2 से डिवाइड देंगे, देन व्हाट इज आवर आंसर? 2 3 6 एंड 2 4 8. नाउ आवर टर्म इज रिड्यूस्ड इनटू 3/4. नाउ अगेन विल चेक वेदर 3/4 इज डिविजिबल बाय कोई नंबर. राइट? तो वो नहीं है, ओनली डिविजिबल बाय 1 नंबर. 3/4 का अब एक ही कॉमन फैक्टर है, दैट इज 1. सो नाउ विल स्टॉप हेयर. सो दिस इज आवर फाइनल आंसर. मीन्स जितनी स्टेप्स हो सकती है इसको रिड्यूस करने के लिए और लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट करने के लिए, उतना हम करते जाएंगे, एंड फाइनली हम जब तक उनका कॉमन फैक्टर 1 ना आ जाए तब तक हम रुकेंगे नहीं. दिस इज कॉल्ड लोएस्ट फॉर्म ऑफ द रैशनल नंबर. नाउ अनदर इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इज इक्वलिटी ऑफ रैशनल नंबर. इक्वलिटी ऑफ रैशनल नंबर चेक करने के लिए पहले मैं आपको एग्जाम्पल से बता देती हूँ. लाइक आई एम हैविंग 2 रैशनल नंबर्स, फॉर एग्जाम्पल 2/3 एंड 4/5, एंड आई वॉन्ट टू चेक वेदर दीज आर इक्वल और नॉट इक्वल. ठीक है, दिस इज माई फर्स्ट रैशनल नंबर, दिस इज माई सेकेंड रैशनल नंबर. सो वॉट आई विल डू, आई विल क्रॉस मल्टीप्लाई. फर्स्ट का न्यूमरेटर विल मल्टीप्लाई बाय द सेकेंड का डिनोमिनेटर, एंड सेम प्रोसीजर हेयर, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. इनको करने के बाद आई विल चेक द आंसर. हेयर 10 एंड इट इज 12, विच इज नॉट इक्वल. राइट? मीन्स 10 इज नेवर इक्वल्स टू 12. मीन्स दीज टू रैशनल नंबर आर नॉट इक्वल. फाइन, एक और एग्जाम्पल लेंगे. लाइक आई हैव 5/7 एंड 20/28. वी हैव टू चेक वेदर दे आर इक्वल रैशनल नंबर और नॉट. देन वॉट विल डू, अगेन सेम प्रोसीजर, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. मीन्स इसका डिनोमिनेटर इसके न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे, एंड सेम प्रोसीजर विद द दिस साइड. राइट? नाउ 5 × 28 = 20 × 7. दोनों का आंसर कितना आ जाएगा? 140. 140 इज इक्वल्स टू 140. सो आवर आंसर इज दीज टू रैशनल नंबर्स आर इक्वल. फाइन, सो व्हाट इज द प्रोसीजर? वी नीड टू क्रॉस मल्टीप्लाई बोथ द रैशनल नंबर्स. ये तो हुआ एग्जाम्पल. नाउ आई विल राइट डेफिनेशन. इक्वालिटी ऑफ रैशनल नंबर्स. टू रैशनल नंबर्स वन इज p/q, अनदर इज r/s. वट एवर यू वॉन्ट टू टेक, यू कैन टेक अल्फाबेट्स, आर इक्वल. दीज टू रैशनल नंबर्स आर इक्वल इफ द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ऑफ दीज टू नंबर्स विल बी इक्वल.
ये अगर इक्वल आएंगे देन दीज टू नंबर्स आर इक्वल, बट इफ दिस क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इज नॉट इक्वल देन दीज टू नंबर्स आर ऑल्सो नॉट इक्वल. तो इक्वालिटी चेक करने का बहुत ही सिंपल तरीका है जो हमें पता होना चाहिए. इट विल अप्लाई इन द क्वेश्चंस ऑल्सो. नाउ अनदर प्रॉपर्टी इज सम ऑफ द रैशनल नंबर्स, सम ऑफ द नेचुरल रैशनल नंबर्स. वी हैव सीन टू रैशनल नंबर्स विथ, दो केसेस होंगे ऐड करने के लिए, सेम डिनोमिनेटर एंड रैशनल नंबर्स विथ डिफरेंट डिनोमिनेटर. दोनों केस हम पढ़ेंगे. वी आर लर्निंग एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऑफ, एड और सब्ट्रैक्ट ऑफ टू रैशनल नंबर्स. बट दो केस अराइव होंगे, देयर डिनोमिनेटर विल बी द सेम और नॉट सेम. ठीक है, तो फर्स्ट वील कंसिडर द सेम डिनोमिनेटर. लाइक आई एम हैविंग 1/5, 3/5, इनको मुझे ऐड करना है. ऐड 1/5 एंड 3/5. सो व्हाट आई विल डू, 1/5 प्लस 3/5. एलसीएम लेंगे हम इनका. 5 एंड 5 का एलसीएम क्या आएगा, 5 ही आएगा. इट विल रिमेन सेम बिकॉज 5 एंड 5 एलसीएम इज 5. 1 एंड 3, दिस इज आवर क्वेश्चन. सो आंसर विल बी 4/5. मीन्स इफ वी आर हैविंग सेम डिनोमिनेटर, व्हाट यू ऑब्जर्व, न्यूमरेटर प्लस हो जाते हैं. सिंपल तरीका इसका क्या हुआ, अगर डिनोमिनेटर सेम है देन वी नीड टू प्लस ओनली न्यूमरेटर. इसी एग्जाम्पल को थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं. 2/7, 3/7, 1/7 एंड 6/7 ऐड करना है. ऐड दीज फोर रैशनल नंबर्स, देन व्हाट विल डू, 2/7 प्लस 3/7 प्लस 1/7 प्लस 6/7. फर्स्ट वील चेक द डिनोमिनेटर एंड डिनोमिनेटर इज सेम. व्हेन डिनोमिनेटर इज सेम तो एलसीएम जो है वही सेम टू सेम आ जाएगा. नाउ वी नीड टू प्लस ओनली न्यूमरेटर. दिस इज सिंपलेस्ट वे. 5, 6, 6 एंड 6 इज 12/7. Means if we are having the same denominator in rational numbers, then addition is very very easy as well as subtraction is also very very easy. But same denominator hai tab. Now if we are having different denominator, then second case ho jayega. So ab hum second case padhenge. First is very easy. Second case with different denominator, right? Like I am having 2/3, question is add 2/3 and 1/2, right? What I'll do, 2/3 and 1/2. Now I need to take LCM of 3 and 2. Why? Because these are different denominator. First case was very easy, we were having same denominator. उस केस में एलसीएम जो है वो एज इट इज सेम आता है और हमें सिर्फ न्यूमरेटर को ही प्लस करना और माइनस करना पड़ता है. बट इन दिस केस वी नीड टू टेक एलसीएम ऑफ 3 एंड 2, जो आपको ऑलरेडी आता है. 3 1s are 3, 2 एज इट इज. जब तक 1 ना आ जाए हम सॉल्व करते रहते हैं, इनको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं. सो एलसीएम इज 3 into 2 into 1, मीन्स एलसीएम इज 6. नाउ 3 एंड 2 का जब एलसीएम आ जाता है तब हम इसे सॉल्व करते हैं. क्या हो जाता है यहाँ पर, 3 2s are 6 एंड 2 मल्टीप्लाई बाय 3. दिस इज द सिंपलेस्ट प्रोसीजर ऑफ सॉल्विंग
रैशनल नंबर और फ्रैक्शन जो हम ऑलरेडी भी पढ़ चुके हैं. सो फर्स्ट वी नीड टू टेक द एलसीएम, देन हम उनकी टेबल लर्न करेंगे. 3 2 6, उस 2 का न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा. सिमिलरली 2 3 6, जो 3 हमें मिलेगा उसका न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई, सॉरी यहाँ 1 है राइट. नाउ 2 2 4 प्लस 3 1 3 अपॉन 6, सो आंसर विल बी 7 अपॉन 6. मीन्स डिफरेंट डिनोमिनेटर है तब हमें चिंता करने की जरूरत है. वी नीड टू टेक एलसीएम देन ओनली वी कैन सॉल्व. बट डिनोमिनेटर सेम है देन वी कैन इजीली सॉल्व. एलसीएम जो है उनका सेम टू सेम आएगा. सो नाउ वी विल प्रैक्टिस द डिफरेंट डिनोमिनेटर केसेस राइट.